इस परिंदे की जितनी तारीफ की जाए कम है, क्योंकि पेरेग्रीन फाल्कन नामक ये परिंदा दुनिया का सबसे तेज उड़ने वाला परिंदा है। अल्लाह ने इसे इतनी ताकत और रफ्तार दी है कि इसके सामने हर जानवर फेल हो जाता है। ये किसी से नहीं डरता, यहाँ तक कि आसमान के बादशाह ईगल से भी नहीं। इसका हमला इतना तेज होता है कि इसे देखने के लिए वीडियो को स्लो मोशन में देखना पड़ता है, फिर भी इसे पहचानना मुश्किल होता है। ये परिंदा 390 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से उड़ता है, जो बुलेट ट्रेन से भी तेज है। इसकी बनावट अल्लाह ने ऐसी बनाई है कि जब ये शिकार करता है तो जेट प्लेन की तरह अपना शेप बना लेता है और बिजली की रफ्तार से हमला करके अपने शिकार का काम तमाम कर देता है।